अस्सलाम वालेकुम। ये हमारी नाइस स्टाइल शॉप है रोला वाली, ठीक है। सामने वहाँ पे क्या कहते हैं इसको, अपोजिट में रोला मॉल है और ये मदीना सुपर मार्केट है। इससे आप इंटर होंगे, फर्स्ट टर्न छोड़ के सेकंड टर्न के सामने बिल्कुल नाइस स्टाइल शॉप है। ये सामने इसके फरमाइशी है। ओके, अभी इन्होंने ऑफ़र लगाई हुई है एक स्टॉक क्लियरेंस की। आप विज़िट करें हमारी शॉप पे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह आपको अच्छे प्राइस मिलेंगे। अभी ये क्लोजिंग स्टॉक क्लियरेंस है, ठीक है। हमारे पास काफ़ी क्वांटिटी भी है और अच्छी क्वालिटी में है और चीप प्राइस में। ये देखिए अभी सब 39 में है। अभी ये जो शूज़ हैं ये सब 20 दिरहम के लगे हुए हैं। ये बैग हमारे शॉप में सब 85 95 है। यहाँ पे सब लेस प्राइस है। आप प्राइस चेक करें, ये सब 15 दिरहम में है, ना सॉरी 30 दिरहम में है। ये 30 दिरहम की हेराइन है और ये 25 की है। ये सब 35 में भी लगे हुए हैं। ये बैग्स भी पड़े हुए हैं। अभी आप आ जाएं, अभी सामान के पास पड़ा है काफ़ी क्वांटिटी में। इंशाल्लाह आप